हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। जैसे कि हम लोग ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में हर टॉपिक कंप्लीट कर चुके, तो हर टॉपिक के साथ में एक जो टॉपिक था हार्ट साउंड। तो हमारा हार्ट है वो कौन सी साउंड करता है वो मैंने आपको बताया था, लब और डब। अब लब और डब साउंड है, ये इसके फर्स्ट और सेकंड साउंड है जो हमें तेज सुनाई देते हैं, और जो थर्ड और फोर्थ साउंड होता है वो बहुत ही धीरे सुनाई देता है। नॉर्मली कहा जाता है कि हार्ट में 4 टाइप के साउंड होते हैं, लेकिन हमें सिर्फ 2 ही सुनाई देते हैं। हम लोग जो हार्ट साउंड सुनते हैं वो हार्ट साउंड होता है लब और डब की आवाज। ठीक है, लब और डब के बारे में मैंने आपको कार्डिक साइकिल वाले टॉपिक में एक्सप्लेन किया था थोड़ा सा। आज मैं आपको वापस बता देती हूँ कि जो हार्ट साउंड है, हार्ट साउंड मेजर किससे की जाती है। हार्ट साउंड मेजर की जाती है स्टेथोस्कोप से। स्टेथोस्कोप है, उसके द्वारा हम हार्ट की आवाज है वो सुन सकते हैं। अब हार्ट की आवाज है वो कौन कौन सी है, फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड। फर्स्ट साउंड है लब की आवाज, LUBB, लब की आवाज। इसकी इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी तो क्या रहेगी, कम रहेगी, मतलब इसकी तीव्रता है वो तो कम रहेगी, लेकिन ये टाइम लंबा लेगी, मतलब आवाज है वो तेज टाइम तक आएगी। तो टाइम कितना हो गया इसका, 0.15 सेकंड। देन हम बात करेंगे डब की आवाज की, तो डब की आवाज की इंटेंसिटी तो ज्यादा है, मतलब ये तीक्ष्ण रहेगी, लेकिन इसका टाइम क्या है, बहुत ही कम है, 0.1 सेकंड है। उसके बाद हम बात करें कि ये कंडीशन कब आती है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, मतलब हार्ट क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होने वाली कंडीशन है वो क्या रहेगी यहाँ पे, हमारे जो लब की आवाज है। और जो वेंट्रिकुलर डायस्टोल होगा, तो डायस्टोल मतलब रिलैक्स वाली कंडीशन है, उस कंडीशन में क्या होगी, हमारी सेकंड नंबर आवाज है वो हमें सुनाई देगी। ठीक है, उसी टाइम में हम बात करें कि कौन से वॉल्व बंद होने पे ये आवाजें आती है, तो जब AB वॉल्व मतलब जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व है वो बंद होते हैं, उस कंडीशन में आवाज आएगी हमारे लब। और यदि हम बात करें कि सेमिल्यूनर वॉल्व है वो बंद हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में आवाज आएगी डब। तो आपको ये आवाज है दोनों लब और डब के साउंड है वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यदि हम बात अब किसी भी टाइप की कोई हार्ट में मिस्टेक हो जाने से अब नॉर्मल आवाज आ रही है, तो अब नॉर्मल आवाज है वो क्या कहलाएगी, मुड़। ठीक है, तो जो धक धक धड़कता है ना, धक धक नहीं, लब डब। ठीक है, तो आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद में हम पल्स की बात करें, जो पल्स हमारी जो नब्ज नापी जाती है। ठीक है, तो नब्ज नापने के लिए कौन सी आर्टरी का यूज किया जाएगा, तो नब्ज नापने के लिए यूज किया जाएगा हमारे रेडियल आर्टरी का। जो एरोटा से डायरेक्ट जो ब्लड आता है, हम लोग देखते हैं कि जो आर्टरी है, जो हमने धमनियों वाला चैप्टर पढ़ा था कि धमनियां सारी कहाँ पाई जाती है, गहराई में पाई जाती है। तो ये रेडियल आर्टरी है वो कहाँ पाई जाती है, हमारी रिस्ट, हमारी कलाई पे। ठीक है, तो हम कलाई से इसको मापते हैं, और किसके द्वारा मापते हैं, जो मेजरमेंट इसका इंस्ट्रूमेंट रहेगा वो रहेगा स्फिग्मोमीटर, और जिसके उपकरण पे इसको लिया जाएगा, ठीक है, तो वो होगा स्फिग्मोग्राफ। तो ये आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज के लिए आपको ध्यान में होना चाहिए कि ये सब चीजें यहाँ ऊपर स्टेथोस्कोप, यहाँ पे स्फिग्मोमीटर। देन हम बात करते हैं यहाँ पे ब्लड प्रेशर की। तो जो ब्लड प्रेशर रहता है, ब्लड प्रेशर को हेल्थ ने सबसे पहले डिस्कवर किया था। यहाँ पे लिनेक ने डिस्कवर किया इसको, हार्ट साउंड को। और यहाँ हम बात करें हेल्थ ने सबसे पहले हॉर्स में, जो घोड़े होते हैं हॉर्स में, इन्होंने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था। देन हम मेजर की बात करें तो ये किससे मापी जाती है, हमारे ब्रेंकियल आर्टरी, जो हमारी बाजू में होती है। ठीक है, वो यहीं पे ना लगा के मापते हैं बीपी। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट रहेगा वो रहेगा स्फिग्मोमेनोमीटर। स्फिग्मोमेनोमीटर यहाँ था स्फिग्मोमीटर, और यहाँ है स्फिग्मोमेनोमीटर। अब स्फिग्मोमेनोमीटर द्वारा ब्रेंकियल आर्टरी से, ये आपके बेसिक नॉलेज के लिए आपको ध्यान में होना चाहिए, रेडियल आर्टरी और ब्रेंकियल आर्टरी। बाकी आर्टरीज है वो बहुत टाइप की होती है, लेकिन वो अभी आपको लर्न करने की आवश्यकता नहीं है, आगे के आपकी क्लासेस में आपको मिल जाएगी। देन हम बात करें कि जो ब्लड प्रेशर है वो होता क्या है, तो ब्लड प्रेशर क्या होगा, जब हार्ट के द्वारा एरोटा में, मतलब आर्टरी में ब्लड को पंप किया जाएगा। तो यहाँ मैंने लिखा है कि ब्लड पंप्स इनटू द आर्टरीज, जो धमनियां हैं उसमें ब्लड डाला जाता है, जो एरोटा में ब्लड डाला जा रहा है, तो उसकी वॉल्व पे जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, उसी को क्या कहते हैं हम, ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर है वो 2 स्टेजेस, कौन सी होगी, 2 स्टेजेस होगी हमारी, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। सिस्टोलिक मींस कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है हार्ट, और डायस्टोलिक मतलब रिलैक्स हो रहा है हार्ट। ठीक है, तो सिस्टोलिक जो प्रेशर है वो हमारी क्या होगा, हाई लिमिट, जो सबसे हाई लिमिट होगी, और डायस्टोलिक प्रेशर होगा वो क्या होगा, लोअर लिमिट।
अब हम हाई लिमिट की बात करें, कितनी होती है 120 mm पर Hg, और यहाँ पे जो लोअर लिमिट की बात करें वो क्या है 80 mm Hg। अब ये जो 120 और 80 है ये हमारा नॉर्मल बीपी बोला जाता है। अब इससे हाई हो जाए तो हाई ब्लड प्रेशर और लो हो जाए तो लो ब्लड प्रेशर, ठीक है। तो इस टाइप की हम डिजीज है वो हम लोग जो सर्कुलेटरी सिस्टम से रिलेटेड डिजीज रहेगी उसमें हम लोग स्टडी कर लेंगे। यहाँ आपको 120 और 180 है वो ध्यान में रखना है, यहाँ आपको 120 और 80 है वो ध्यान में रखना है। उसके बाद हम बात करें फैक्टर अफेक्टिंग ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर को इफेक्ट करने वाले जो फैक्टर्स है वो कौन कौन से हैं, तो उनमें बात करूँ सबसे पहले एक्सरसाइज। जब एक्सरसाइज करते हैं, व्यायाम करते हैं, तो उस कंडीशन में क्या होता है बीपी हाई हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में हम बात करें एक्साइटमेंट और इमोशंस। किसी भी टाइप का एक्साइटमेंट है, हम लोग खुश हैं, एक्साइट हो रहे हैं, और हम बात करें कि कोई इमोशन है, कोई रोना वोना वाली चीजें भी, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें भी किसमें आएगी, ब्लड प्रेशर को बढ़ाने वाले में, इंक्रीज करने वाले में। देन हम बात करें कॉन्ट्रैक्शन इन ब्लड वेसल्स। रक्त वाहिकाओं में पाया जाने वाला संकुचन है वो भी क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करने का काम करेगा। देन हम बात करें यहाँ पे कि बॉडी पोस्चर। अब ये एक ही कंडीशन है, उस कंडीशन में क्या रहेगा, हमारा बीपी लो रहेगा। बॉडी पोस्चर का मतलब हो गया कि हम लोग लेट रहे हैं, हम लोग रेस्टिंग पोजीशन में रेस्ट कर रहे हैं आराम से, तो उस कंडीशन में हमारा बीपी है वो लो। ओबेसिटी, जो मोटापा होगा, तो मोटापे में भी क्या है, बीपी इंक्रीज हो रहा है। देन हम बात करें एज की, तो एज के साथ साथ में भी बीपी क्या होता रहता है, हाई होता जाता है। उसके बाद में एड्रिनल सिक्रेशन। एड्रिनल सिक्रेट कभी तभी होगी जब हमारी कोई इमोशन, एक्साइटमेंट, जो ऊपर वाला टॉपिक मैंने बढ़ाया था यहाँ पे, तो उसी कंडीशन में एड्रिनल रहती है, हमें डर लग रहा है, फियर है, तो इस टाइप की जो कंडीशन है उसमें बीपी क्या होगा, हमारे इंक्रीज होगा। अब देन आपको ये ब्लड प्रेशर और जो हार्ट साउंड है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और घर पे सुरक्षित रहिए। थैंक यू।